यूएई, कतार जैसे देश जहां पर गवर्नमेंट अपने लोगों से एक भी रुपया टैक्स नहीं लेती। वहीं हमारे देश में तो पॉपकॉर्न खाने पर भी आपको 3 टाइप के जीएसटी देना पड़ेगा। अनपैक्ड पॉपकॉर्न पर 5%, पैक्ड पॉपकॉर्न पर 12% जीएसटी और 18% जीएसटी कैरेमल पॉपकॉर्न पर देना पड़ेगा। और अगर आपको सेकंड हैंड कार भी बेचना है तो उस पर भी डीलर को 18% जीएसटी देना पड़ेगा। इसलिए शायद फेमस सेलिब्रिटीज जैसे विराट कोहली, अनुष्का शर्मा इंडिया छोड़कर अब्रॉड शिफ्ट हो रहे हैं। और क्या आपको पता है 70% टैक्स मिडिल क्लास भर रहा है। बदले में एक्यूआई में इंडिया थर्ड मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री है। और अगर आप इससे बचने के लिए भी एयर प्यूरिफायर्स खरीदोगे तो उस पर भी आपको 18% जीएसटी देना पड़ेगा। सो वेयर मिडिल क्लास पीपल विल गो? व्हाट कंट्री वी आर बिकमिंग? लेट मी नो इन द कमेंट्स।